एक हरे भरे जंगल में एक चूहा पेड़ की जड़ के पास अपना घर बना रहा था। तभी वहां बिल्ली आई और बोली, वाह बढ़िया घर है, क्या मैं भी रह सकती हूँ? चूहा डरकर बोला, तुम तो मुझे खा जाओगी। बिल्ली मुस्कुराई, नहीं, आज मैं दोस्ती करने आई हूँ। दोनों ने मिलकर पत्तों से झूला बनाया और खेलने लगे। शाम को जंगल में सब जानवर बोले, देखो, दुश्मन भी दोस्त बन सकते हैं। सीख, सच्ची दोस्ती डर से नहीं, दिल से होती है।